सब्सक्राइब टू माय चैनल। स्क्रीन पे आपको दिखा चुका है हेयर ड्रायर का अनबॉक्सिंग है और 2 ईयर गारंटी है और प्राइस है 1245 और हम लोग डिब्बा को खोलने वाले हैं और ये डिब्बा खुलने वाला है। वेट सम टाइम। और हेयर ड्रायर स्क्रीन पे और ये ड्रायर को हम बाहर निकाल रहे हैं। ये हमारा हेयर ड्रायर है और देख सकते हैं ये फोल्डेबल भी है। इसका हैंडल फोल्डेबल हो जाता है और इसका ग्लास भी निकल जाता है। और आगे भी देखिए, यह देखिए पूरा फोल्डेबल हो जाता है। और इसमें वायर भी है, इसको लगाकर आप अपने बालों को उठा सकते हैं, सुखा सकते हैं। वेट सम टाइम। और ये खुल गया वायर, आपको ठीक से दिखा देते हैं। व्हाइट कलर का है और ये हमारा हेयर ड्रायर है। यहाँ देखिए साफ साफ हमारा हेयर ड्रायर स्क्रीन पे है और हम लोग इसको यूज करके दिखाने वाले हैं। अभी तक आपने मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में जाकर फॉलो कर ले।